माँ शारदे को नमन करता हूँ, मंच को चरण स्पर्श तथा इस परिसर में मौजूद आप सभी को प्रणाम करता हूँ। चंद्र किरणों की ज्योति मां खाई मुखड़े से, केसुओं में जैसे काली घटाएं समाई हैं। चंद्र किरणों की ज्योति मां खाई मुखड़े से, केसुओं में जैसे काली घटाएं समाई हैं। नयनों में दिखती अपार चंचलताएं, सौम्यता भी चेहरे के भाव में समाई है। चंद्र किरणों की ज्योति मां खाई मुखड़े से, केसुओं में जैसे काली घटाएं समाई हैं। नयनों में दिखती अपार चंचलताएं, सौम्यता भी चेहरे के भाव में समाई है। वाणी में लहराती है सप्त सुर की मिठास, महसूस कीजिए। वाणी में लहराती है सप्त सुर की मिठास, कोकिला भी सुन के आवाज शर्माई है। पता नहीं मुझे अब अपना भी कोई पता, मुझको ही मुझसे तो जब से चुराई है। अपना भी कोई पता, मुझको ही मुझसे तो जब से चुराई है। शाम की संवेदना का सुरमई एहसास होना, शाम की संवेदना का सुरमई एहसास होना। शब्द में सब भाव साधे, वाक्य का विन्यास होना। हालांकि मेरी कविताओं की मजबूरी है, मैं लिखता दिल पे हूं लेकिन चले दिल्ली जाती इसके सामने में ऐसा ही हो रहा है, लेकिन इसे मत संयोग मानिएगा, दिल पर ही लिखी गई है। दिल्ली जाए तो इसको मत संयोग मान लीजिए। शाम की संवेदना का सुरमई एहसास होना, शब्द में सब भाव साधे, वाक्य का विन्यास होना। सारे रिश्तों की कड़ी में, सारे रिश्तों की कड़ी में यह कड़ी सबसे बड़ी है। सारे रिश्तों की कड़ी में यह कड़ी सबसे बड़ी है। फिर तेरी वादा खिलाफी, फिर मेरा विश्वास होना। फिर तेरी वादा खिलाफी, ये पत्रम से यूपीएल विश्वास हो चुका है। फिर तेरी वादा खिलाफी, फिर मेरा विश्वास होना। मौन की सरगोशियों में शोर का आभास होना। मौन की सरगोशियों में शोर का आभास होना। रीतापन का रूप अद्भुत, अनकही एक प्यास होना। रीतापन का रूप अद्भुत, अनकही एक प्यास होना। इब्तिदा से आज तक की इब्तिदा से आज तक की राह का हासिल है इतना। फिर दिल्ली पे जा रही है, दिल से निकलकर। इब्तिदा से आज तक की राह का हासिल है इतना। फिर उसी से आस टूटे, फिर उसी की आस होना। फिर उसी से आस टूटे, फिर उसी की आस होना। आयु है अबोध किंतु नयनों में देह बोध, देख मधु कल्पना के भाव जगने लगे। फिर एक खूबसूरत चेहरा देखिएगा। आयु है अबोध किंतु नयनों में देह बोध, देख मधु कल्पना के भाव जगने लगे। प्रीत की उमंग संग सुख अधरों के रंग, हालांकि थोड़ा मुश्किल है लेकिन ऐसे समझ लीजिएगा कि लव इन एसोसिएशन विद डार्क लिपस्टिक। प्रीत की उमंग संग सुख अधरों के रंग, देख रखे ही नहर गुलाब लगने लगे। आयु है अबोध किंतु नयनों में देह बोध, देख मधु कल्पना के भाव जगने लगे। प्रीत की उमंग संग सुख अधरों के रंग, देख रखे ही नहर गुलाब लगने लगे। मेहंदी से सजे जो करो से जो कर मिले, पुलकित प्राण में सितार बजने लगे। और सौंदर्य की परिभाषा है कि क्षणे क्षणे छवि नूतनम भवति, हर पल जिसकी छवि बदल जाए उसे सुंदर कहते हैं। इस परिभाषा का इस्तेमाल है इस पुस्तक में किया है। मेहंदी से रचे जो करो से जो कर मिले, पुलकित प्राण में सितार बजने लगे। पल पल में जो छवि हर पल बदले, तो देख कला निधि महाताप जलने लगे। पल पल में जो छवि हर पल बदले, तो देख कला निधि महाताप जलने लगे।
एक गजल की कुछ शेर सुनाता हूं कि वो उनके सितम में भी करम देख रहे हैं, वो उनके सितम में भी करम देख रहे हैं। ये भी दिल से निकल रही है, दिल्ली की तरफ जाना चाहती है। ये वो उनके सितम में भी करम देख रहे हैं, वो उनके सितम में भी करम देख रहे हैं। हम इश्क के मारों का भरम देख रहे हैं, हम इश्क के मारों का भरम देख रहे हैं। ये शब का नशा है कि शबाबो शराब का। फरगात एक मित्र ने मैसेज किया कि यूपी में क्या हुआ तुम्हें पता है? तो फिर मैंने कहा देखो यार, दूल्हा देख के, दूल्हा को छोड़कर अगर ससुर को देख के शादी करोगे तो ऐसे ही होगा। और वो ये शब का नशा है कि शबाबो शराब का। कोई भी परिस्थिति हो, कोई भी घटना हो, सिर्फ एक परिस्थिति उसके लिए कभी जिम्मेदार नहीं होती। किसी बड़े शायर का शेर है कि हादसा एकदम नहीं होता, वक्त करता है परवरिश बरसों। तो इस शेर के रेफरेंस में ये सुनिएगा कि ये शब का नशा है कि शबाबो शराब का, ये शब का नशा है कि शबाबो शराब का। सब लोग जो साकी में सनम देख रहे हैं, सब लोग जो साकी में सनम देख रहे हैं। और एक सिचुएशन कि पहलू में एक चांद है एक आसमान में, पहलू में एक चांद है एक आसमान में, पहलू में एक चांद है एक आसमान में। अचरज में सितारे ये सितम देख रहे हैं, अचरज में सितारे ये सितम देख रहे हैं। लंबी चलेगी शर्त हथौड़े से जब्त की, लंबी चलेगी शर्त हथौड़े से जब्त की, लंबी चलेगी शर्त हथौड़े से जब्त की। एक उम्र से लोहे को गरम देख रहे हैं, एक उम्र से लोहे को गरम देख रहे हैं। फितरत जो बदलनी हो अभी ठीक है मौका, फितरत जो बदलनी हो अभी ठीक है मौका, फितरत जो बदलनी हो अभी ठीक है मौका। आईना है कमरे में न हम देख रहे हैं, आईना है कमरे में न हम देख रहे हैं। एक गजलनुमा गीत, पता नहीं गजल कहें या गीत कहें तो उस्ताद ज्यादा बेहतर बताएंगे, लेकिन मैं सुना के बताता हूँ, आप सुन के बताइएगा। कि नर्म ख्वाबों की परवरिश अक्सर, नर्म ख्वाबों की परवरिश अक्सर जीत की जिद निखार देती है। नर्म ख्वाबों की परवरिश अक्सर जीत की जिद निखार देती है। तुझसे जीतूं तो फिर मोहब्बत ये हार मेरी करार देती है। नर्म ख्वाबों की परवरिश अक्सर, आप सुनने से सुना नहीं मन से, मैं एक बार फिर से मौका देता हूँ। तो ये बार-बार पढ़ेगा अगर आप लोग मन सुने। हाँ, अगर आप ध्यान से तो मैं यही लाइन बार-बार दोहराता रहूंगा। नर्म ख्वाबों की परवरिश अक्सर जीत की जिद निखार देती है। तुझसे जीतूं तो फिर मोहब्बत ये हार मेरी करार देती है। इश्क का कायदा अजब लागे जिसमें शामिल गजब के लम्हे हैं। आज से कई साल पहले इसी दिल्ली में गालिब ने कहा था कि ये इश्क नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए एक आग का दरिया है और डूब के जाना है। आज कई सालों बाद उसी गालिब के शहर में उनके खानदान का एक सबसे छोटा बच्चा उसी बात को एक नए तरीके में कह रहा है, और आप सबकी दुआएं चाहिए। जैसा कि आप सब जानते हैं, इस मंच पे मैं उम्र और प्रतिभा दोनों ही दृष्टि से सबसे छोटा व्यक्ति हूँ, तो आप सबका विशेष स्नेह मुझे मिलना चाहिए। कि इश्क का कायदा अजब लागे जिसमें शामिल गजब के लम्हे हैं। इश्क का कायदा अजब लागे जिसमें शामिल गजब के लम्हे हैं। बन के काफिर खुदा को पहचाना
बेकरारी करार देती है। धर्म ख्वाबों की परवरिश अक्सर जीत की जिद निखार देती है। इश्क आवारगी में खोले वो, इश्क आवारगी में खोले वो, खुद में सबको शुमार करता है। इश्क आवारगी में खोले वो, अक्सर लोग मोहब्बत में खुदा बना लेते हैं, और खुदा बनने के बाद यही होता है। बहुत लोकप्रिय शायर है कुमार विश्वास, उनका एक शेर है कि हाँ ये सच है खुदा हो तुम मेरे, हाँ ये सच है खुदा हो तुम मेरे, और बस एक का खुदा कब है। हाँ ये सच है खुदा हो तुम मेरे, और बस एक का खुदा कब है। मेरे होने न होने का मतलब तुम्हारे वास्ते जुदा कब है। तो इश्क आवारगी में खोले वो, खुद में सबको शुमार करता है। जिंदगी जिंदगी की चाहत में एक मुद्दत गुजार देती है। नर्म ख्वाबों की परवरिश अक्सर जीत की जिद निखार देती है। बहुत बहुत आभार।